अस्सलाम वालेकुम जनाब, ये ट्रैक्टर स्टार्ट नहीं हो रहा, सर्दी का टाइम है तो ये जितना बड़ा गाड़ी है ये वो जो है ना बैटरी शायद काम नहीं कर रही। ये लेबर आ रही है, इसके पीछे हटा के तो इसको करते हैं स्टार्ट। माशाल्लाह धक्का लगा रहे हैं। सारी रात ये गन्ने का ट्राला जोर लगा कर अब थकी हुई है। ये पहली साइड से स्टार्ट करें वरना तक ड्राइवर ना समझू। आजकल बंदे ने कोई चीज नहीं रहेगी। जबरदस्त ये जनाब गऊ है, जानवर है, जिम्मेदार है। ये बैठक पे बैठे थे। ये हमारी बैठक अभी बनी हुई है, सर्दियों के लिए आग लगी हुई है। माशाअल्लाह।